मौसम बदलते ही खांसी, गले में खराश और सीने में जकड़न आम परेशानी बन जाती है। ऐसे में जरूरत होती है एक भरोसेमंद और नेचुरल समाधान की। पेश है सुरागुरु सिरप, खांसी और गले की तकलीफ में राहत देने वाला एक आयुर्वेदिक सिरप जो सांस की सेहत को बेहतर रखने में मदद करता है और गले को सुकून देता है। जो बना है 18 असरदार जड़ी बूटियों से, शुगर फ्री, 100% नेचुरल। जब खांसी करे परेशान तो सिर्फ एक ही भरोसा, सुरागुरु सिरप, इंडिजन फार्मा।